हे गाइस, आज का वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं बेस्ट कफ सिरप के बारे में, जो खांसी के लिए दो सबसे ज़्यादा यूज होने वाले कफ सिरप है और इसका इफेक्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे है। तो चलिए आज के वीडियो में बात करने वेट कफ एंड ड्राई कफ के बारे में और अस्थमा के बारे में भी बात करेंगे। जो अस्थमा वाली खांसी होती है उसके लिए भी बात करेंगे। ज़्यादातर आदमी ये होता है कि आप जब खांसी होता है तो डायरेक्ट मेडिकल स्टोर पे जाते हैं और कफ सिरप ले लेते हैं। वो मेडिकल स्टोर वाले वो अपने हिसाब से दे देते हैं। मतलब पेशेंट को ये नहीं पता रहता कि हमको कौन सा खांसी हो रहा है और कौन सा सिरप लेना चाहिए। तो चलिए इसके बारे में आज बात करेंगे कि आपको वेट कफ के सिचुएशन में कौन सा सिरप लेना चाहिए, ड्राई कफ के सिचुएशन में कौन सा सिरप लेना चाहिए और जो अस्थमा वाली खांसी होती है उस कंडीशन में कौन सा सिरप लेना चाहिए। अगर ज़्यादातर देखिएगा कि खांसी नहीं ठीक होने का वजह ये भी होता है कि अगर आपके पास है ड्राई कफ है और आप वेट कफ का सिरप ले रहे हैं तो उस सिचुएशन में क्या होता है कि आपका खांसी नहीं ठीक होगा। तो चलिए आज सबसे पहले देखेंगे हमारे पास पहले ये दो कप सिरप आप देखिए, एक है जेडेक्स और दूसरा है ब्रोजेडेक्स। तो ब्रोजेडेक्स के बारे में बात करेंगे। जो ब्रोजेडेक्स है इसका यूज किया जाता है गीली खांसी के लिए और इसका अगर बस साल्ट नेम की बात करें तो इसका साल्ट नेम है टर्ब्यूटालीन सल्फेट एंड ब्रोमोहेक्सिन HCl, ऐसे करके इसको मतलब जो साल्ट नेम आता है। अगर इसका बात अगर पहचानने की बात करें तो आप ये गीली खांसी के लिए अगर बेस्ट सिरप होता है, अब देखिएगा प्रत्येक गीली खांसी का जो सिरप होता है उस पर आपको टर्ब्यूटालीन सिरप लिखा ही होगा। टर्ब्यूटालीन सल्फेट या ब्रोमाहेक्सा, मतलब शुरू में जो साल्ट नेम होता है इसका जो टर्ब्यूटालीन होना ही चाहिए, तभी ये गीली खांसी के लिए जिसको वेट कफ बोलते हैं। और ड्राई कफ के लिए आपको डेक्स्ट्रामेथोर्फोन लिखा रहता है, जो क्या होता है ड्राई कफ के लिए होता है। जो जेडेक्स इसका जो ब्रांड नेम है, जो जेडेक्स और साल्ट नेम है जो इसका है डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन, जो इसका ड्राई खांसी के लिए यूज किया जाता है, जैसे सूखी खांसी के लिए यूज किया जाता है। ये होता है कि सूखी खांसी हो रही है तो आप उस सिचुएशन में आप यही देना है, आपको जेडेक्स है जो सिरप देना है। और आपको गीली खांसी हो रही है तो ब्रोजेडेक्स देना चाहिए। ये दोनों सिरप थोड़ा कॉस्टली आता है। अगर ब्रोजेडेक्स की बात करें तो ये आपको 137 रुपये के आसपास में मिल जाएगा और जो जेडेक्स के बारे में बात करें तो वो भी उसी के आसपास मिल जाएगा आपको ये सिरप। और उसके बाद नेक्स्ट सिरप के बारे में बात करेंगे, जो होता है कि जो अस्थमा खांसी के लिए यूज किया जाता है। जैसे आप देखते होइएगा, आप इतना समझ लीजिएगा डेक्स्ट्रामेथोर्फोन है, तब ये समझिएगा कि जो ड्राई कफ के लिए यूज किया जाता है, जैसे सूखी खांसी के लिए मतलब डेक्स्ट्रामेथोर्फोन उसी से पता चल जाएगा आपको। और टॉर्ब्यूटालीन लिखा है तो इसका मतलब समझ जाइएगा कि आपको गीली खांसी के लिए दिया जा रहा है। तो आप देख कर लेना चाहिए आपको कि आपको कौन सा प्रॉब्लम है, गीली खांसी हो रही है, सूखी खांसी हो रही है। उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे, जो नेक्स्ट सिरप है जो ब्रोजेडेक्स LS है। जो ये सिरप है, जो यहाँ पे देखिएगा, इसको पहचानने के आसान तरीका है। जो अस्थमा वाली खांसी के लिए होता है यह लिवोसाल्ब्यूटामोल अगर जितने भी सिरप है उस पर अगर लिखा हुआ है लिवोसाल्ब्यूटामोल तो ये अस्थमा वाली खांसी के लिए होता है ये सिरप। तो आप ज़रूर आप समझ गए होइएगा कि आपको कौन सा कफ है, प्रॉब्लम है, उस सिचुएशन में कौन सा सिरप लेना चाहिए। आप आसानी से खरीद सकते हैं आप मेडिकल स्टोर से। अगर अगर आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप डॉक्टर से सलाह लेकर आपको जो चेकअप कराएगा, बहुत सारा कंडीशन हो सकता है तो उस सिचुएशन में होता है कि आप डॉक्टर से चेकअप करा के तभी आप कोई सिरप का यूज करें। तो चलिए कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।